बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ कि सब खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला के पाक और बाबरकत नाम के साथ आज के व्लॉग को स्टार्ट करते हैं। आप देख रहे हैं मेरा फैमिली यूट्यूब चैनल कासिम इरफान ऑफिशियल और मैं हूँ मोहम्मद कासिम इरफान। तो व्यूअर्स, आज जो है वो जुम्मा का दिन है अल्हम्दुलिल्लाह, और इस वक्त तकरीबन रात के 9:30 बजे हैं। तो व्यूअर्स, अभी-अभी जो है वो एक ख़बर मिली है कि मीरपुर में जो है चुंगी नंबर 4 पे एक जो है वो एक्सीडेंट हुआ है, एक डंपर और मोटर बाइक का। तो चलते हैं अभी चुंगी पे जल्दी-जल्दी, और आपको दिखाते हैं कि वहाँ पे क्या हादसा हुआ है और उस पे क्या नुकसान हुआ है। तो चलते हैं, स्टार्ट करते हैं आज का व्लॉग। जी व्यूअर्स, आप देख रहे हैं कि मैं इस वक्त चुंगी पे पहुंच चुका हूं, और ये आप सामने जो डबल इंडिकेटर लगा हुआ है, ये गाड़ी देख रहे हैं आप, डंपर, इसके ऊपर जो है वो सीमेंट लोडेड है। और ये मीरपुर जो है वो बिल्कुल चुंगी नंबर 4 जो पुरानी चुंगी है, मस्जिद के बिल्कुल बाहर ये हादसा वो पेश आया, और ये मीरपुर शहर से जो है वो न्यू चुंगी की तरफ जा रहा था व्यूअर्स। और ये सामने आप देख रहे हैं डंपर, और बहुत ज़्यादा रश है यहाँ पे। और जिस मोटर बाइक के ऊपर ये डंपर चढ़ा है, वो जो बॉडी है उसकी, वो इस वक्त जो है वो डंपर के नीचे है व्यूअर्स। और अभी जो है वो बॉडी को जो है वो रिकवर किया जाएगा। रेस्क्यू 112 की टीमें भी यहाँ पे मौजूद हैं, और वो जो है वो बॉडी को ट्रक के नीचे से जो है वो बाहर निकालेंगी। ये आप देख रहे हैं, यहाँ पे मौका पे पुलिस भी मौजूद है, और बहुत ज़्यादा बड़ी तादाद है यहाँ पे लोगों की भी। और ये लोडेड ट्रक था, और ये देख रहे हैं आप केस के ऊपर जो है वो सीमेंट लोडेड है। और जो मोटर बाइक है वो इसके साथ टकराया, और जो उसकी बॉडी है वो इस ट्रक के नीचे है व्यूअर्स। काफ़ी बड़ी तादाद यहाँ पे, और ये आप देख रहे हैं कि दोनों साइडें जो हैं ये रोड ब्लॉक हो चुकी है इस वक्त, और रास्ता बिल्कुल बंद है। और पुलिस भी यहाँ पे पहुँच चुकी है, और बाकी जो रेस्क्यू 1122 की टीमें भी यहाँ पे मौजूद हैं। और बॉडी जो है वो बुरी तरह से जो है वो डैमेज हो चुकी है व्यूअर्स, जो बिल्कुल शनाख्त के काबिल नहीं रही। यही बता रहे हैं, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा जो है वो बॉडी के जो पार्ट्स हैं वो रोड के ऊपर जो है वो बिखरे हुए हैं। और काफ़ी, जब ब्रेक लगी तो काफ़ी ज़्यादा जो बॉडी है वो बिल्कुल स्क्रैच हो चुकी थी, और कुछ हिस्से हैं जो बॉडी के बचे हैं व्यूअर्स। अभी जो है वो मैं आपको लास्ट में आपको दिखाऊंगा भी कि जो मोटर बाइक का नंबर है, और इनका जो आईडी कार्ड है उसके ऊपर जो इनका नाम वगैरह, वो भी मैं आपके साथ डिटेल शेयर करूंगा। वो अभी जो पुलिस के पास है, और वहाँ से मैं कलेक्ट करके तो आपके साथ शेयर करूंगा कि मोटर बाइक का नंबर भी, और जो बाइक का जो आईडी कार्ड है वो भी। ये व्यूअर्स आप देख रहे हैं, ये नंबर जो है ये पंजाब का है। और ये जो बॉडी रिकवर की जा चुकी है, ये मैं आपको वीडियो में तो नहीं दिखा सका था। ये देखें आप, बहुत अफसोसनाक वाक़या व्यूअर्स आपके साथ में शेयर कर रहा हूँ। और दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला भाई की मग़फ़िरत फ़रमाए, और इनकी आगे आने वाली जो मंज़िलें हैं वो आसान फ़रमाए, और सब को जो है वो अल्लाह ताला इस तरह के हादसा से महफूज रखे। बहुत ही एक अफसोसनाक ख़बर। और इसी के साथ जो है वो मुझे आज के व्लॉग से इजाज़त दें। इंशाल्लाह नेक्स्ट व्लॉग में आपसे दोबारा मुलाकात होगी। अपना ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।